जब हम इस आकाशीय मिल्ट्रेल से विदा कहते हैं तो हम चाहते हैं कि मर्क्यूरी के कॉस्मिक सोनेट की गूंथी की ध्वनि कभी भी आकाशीय कॉरिडोरों में गूंथी रहे, हमारे कॉस्मिक थिएटर की आकाशीय गुलदस्ता में हमेशा के लिए। जब हमारी कॉस्मिक बैलेड अपने ग्रैंड क्रेसेंडो को पहुंचती है तो आइए मर्क्यूरी के रहस्य को आकाशीय गूंथी में देखें। एक 10 मिनट का सफर प्लैनेटरी वर्सेस के माध्यम से, जहां सबसे छोटा विश्व एक कॉस्मिक नाटक में एक विशाल बन जाता है। देखें दुर्बल सम्मिलन का नृत्य, एक आकाशीय मिलनसर जगह जहां मर्क्यूरी, अर्थ और सूर्य एक सेलेस्टियल बैले में सारंगी होते हैं। एक दुर्लभ पा डेथ्रोआ, जहां ग्रह एक कॉस्मिक नृत्य करते हैं और सौरमंडल एक सेलेस्टियल पिरोएट के लिए मंच बन जाता है। सोचो, यदि आप चाहें, कॉस्मिक सारथी के मैदानों पर गूंथे गए कॉस्मिक वार्तालापों को, ग्रहीण और तारों के बीच एक सेलेस्टियल संवाद, एक कॉस्मिक हवा के माध्यम से बोले जाने वाले शब्द, जहां मर्क्यूरी ब्रह्मांड के संवादक बन जाता है। पौराणिक कथाओं के अनुष्ठान में मर्क्यूरी एक आकाशीय संदेशवाहक के रूप में खड़ा है, मानव कल्पना के वस्त्र में एक दैत्य। प्राचीन कथावाचकों ने पंख वाले सैंडल्स और तेज यात्राओं की कहानियां बुनी, इस प्लेनेटरी कवि की सार को आकाशीय मिथक के कपड़े में कैद करते हुए। जैसे मर्क्यूरी सांध्य की ओर बढ़ता है, अपनी ही कवितात्मक सांध्य में दृश्य मंच सूर्यास्त की रंग बिरंगी हवा में भिगोता है। छायाएं लंबी होती हैं और आकाशीय सांध्य की छिद्र शब्दित होती हैं। दिन और रात के विराम के बीच एक अंतर्भाव, एक कॉस्मिक सोलिलोक्वी जो युगों तक गूंथी रहती है। जैसे सूर्य मर्क्यूरी को अपने सोने के किरणों से सीरियस करता है। रौंगत और छायाओं का खेल देखो, प्लैनेटरी कैनवास पर प्रतिबिंबित होने वाला सौर सिम्फनी, एक सेलेस्टियल मास्करेड, जहां सूर्य की किरणें सतह पर नृत्य करती हैं, जो नृत्य की पूरी कहानी को प्रकट करती है। और आकाशीय यात्री मर्क्यूरी के बैले अनवेल करने के लिए समीप आओ। एक सतह जो नक्षत्र और छायाओं से सजीवित है, एक सेलेस्टियल डांसियों के हाथों नक्षत्रों के द्वारा उकेरी गई कॉस्मिक नृत्य। प्रत्येक चोट सौर मंच के स्टेज पर लड़े गए कॉस्मिक युद्ध का साक्षात्कार है। ओह, मर्क्यूरी अपने चुप्पी चलते हुए एक सोनाटा खुलता है, एक वायुमंडल जो कॉस्मिक सिम्फनी में हार गई है। नंगे तुम आकाशीय हवाओं में नेविगेट करते हो, एकमात्र यात्री के रूप में कॉस्मिक सोनेट में, एक वायुमंडल की नीरव शोक गीत जो आकाशीय स्टाव्स के माध्यम से फैलती है। कॉस्मिक क्रेडल से मर्क्यूरी उभरता है, एक सेलेस्टियल नर्सरी में एक नवजात। स्टारडस्ट और नेबुला की ध्वनि से जन्मा यह नृत्य की रचना में उभरता है। ग्रेविटी के सौम्य आलिंगन में इसका रूप बनता है और कॉस्मिक क्रेडल में एक सेलेस्टियल लुल्लाबाई ब्रह्मांड के माध्यम से गूंथी जाती है। ब्रह्मांड के विशाल थिएटर में मर्क्यूरी उभरता है, एक सेलेस्टियल सिम्फनी में एक सिर्फ सांस के रूप में, अनंत के प्रारंभ का एक ग्रहीता प्राक्लिसा, जहां इसका छोटा आकार कॉस्मिक आश्चर्यों को छुपाता है और इसका सार कॉस्मिक उदार में गूंथा जाता है। आकाशीय सपने वालों, हम सभी मिलकर एक ब्रह्मांड यात्रा का सार्थक निरीक्षण करें, एक कवितात्मक अन्वेषण में, जब हम मरकर विचार करें मर्क्यूरी के हृदय में ग्रह संगीतकार। इस कवितात्मक वस्त्र में हम इस छोटे से विश्व के रहस्यों को खोलेंगे। 10 मोहक मिनटों के लिए आकाशीय वॉल्ट्स में नृत्य करते हैं।